أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عظیم الشان معجزہ معراج کے متعلق ہمارا درس قرآن حکیم آج اپنے اگلے مرحلے میں داخل ہوا چاہے گا. میں یہاں تک اپنی گفتگو آپ تک پہنچا چکا ہوں کہ رب کریم نے فرمایا اپنے محبوب پاک کی شان میں سبحان الذی اسری. اسری تک ہم پہنچ چکے تھے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے عرض کیا تھا کہ کلام کی ترتیب کچھ ایسے ہوگی کہ پہلے ہم تلاوت کردہ آیت مبارکہ میں غور و فکر کر لیں گے. آئمہ تفسیر نے جو ارشاد فرمایا وہ ہم سیکھ چکیں گے, تو پھر اس کے بعد واقعہ معراج کو اول سے لے کر آخر تک تمام تر پہلو جہاں تک ممکن ہو سکے تو ان کا جائزہ لے لیا جائے گا. تو اسری پر, اسری کا ترجمہ آپ جان چکے ہو, پاک ہے وہ ذات اس نے سیر کروائی رات کو. اسری کا معنی اس نے سیر کروائی رات کو, تو یہ دو حصے ہوئے اس لفظ میں. اس نے سیر کرائی رات کو, اس لفظ میں دو حصے ہمارے سامنے آئے ترجمہ کرتے ہوئے. پھر سمجھیے, اسری اس اللہ نے سیر کرائی رات کو. رات کی اس سیر کو اسرا کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. تو میں یہ آپ کو بیان کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے رات کو سیر کرائی, معجزہ معراج رات کے وقت میں واقعہ ہوا. اس پر آئمہ تفسیر نے 12 کے قریب وجوہات نقل فرمائی تھیں, جن میں سے اکثر اور بیشتر میں آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں. آج میں گفتگو یہاں سے کرنا چاہوں گا, اس نے سیر کرائی رات کو. یہ تو بیان کر چکا, لیکن آج ہمارا عنوان یہاں سے شروع ہوگا, اس نے سیر کروائی. اس میں یہ جو لفظ ہے اس نے سیر کرائی, وہ لے گیا اپنے بندے کو, اس نے اپنے پاس بلایا, اس نے اہتمام کیا, اس نے فرشتے بھجوائے. یہ ساری وہ باتیں ہیں جو حدیث میں بیان ہوئیں. میں ذرا تصویر آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. اس اللہ نے فرشتے بھجوائے, اس اللہ نے براق بھجوایا, اس اللہ نے محبوب پاک کی تیاری کروائی. تیاری بھی ہوئی تھی, میں وہ عنقریب بتاؤں گا تیاری کیا ہوئی تھی. تو آج ہونا کیا ہے, اللہ سے ملاقات ہونی ہے. آج رات ہونا کیا ہے, اللہ سے ملاقات ہونی ہے. لیکن ملاقات ہونے کے لیے قرآن حکیم نے جو لفظ استعمال فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ سارا کچھ کر رہا ہے اپنے محبوب کو لے جانے کے لیے, اپنے محبوب کو بلانے کے لیے سواریاں وہ بھیج رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ جاؤ جا کر محبوب کو لے آؤ, اور سواریاں چلانے کے لیے فرشتے بھی وہ بھیج رہا ہے جاؤ جا کر محبوب کو لے آؤ. اور صرف اتنا ہی نہیں کہ سواری کی لگام تھامنے کے لیے حضرت جبریل امین تشریف لائے ہوں, 70,000 فرشتوں کا لشکر اور بھی ساتھ ہے, وہ بھیج رہا ہے. بڑی دھوم دھام سے ہونا چاہیے یہ سارا معاملہ. رسول پاک کو لانا ہے اور بڑی شان و شوکت کے ساتھ لانا ہے. میں یہ کیا کہنا چاہتا ہوں, ایک اور رسول محترم بھی ہیں, ایک اور پیغمبر اعظم بھی ہے جن کی اللہ کے ساتھ ملاقات ہوئی. گفتگو کی حد تک, کلام کی حد تک آپ فوراً سمجھ گئے قرآن حکیم کے یہ الفاظ کس کا نام لے رہے ہیں. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, اللہ نے حضرت موسیٰ پیغمبر سے کلام کیا. ملاقات
मूसा अलैहिस्सलाम की भी हुई, कलाम की हद तक, देखने की हद तक नहीं। ये भी एक फ़र्क इशारे में आप महफूज कर लीजिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की भी अल्लाह से यह समझने के लिए कह लीजिए मेराज हुई, कलाम हुआ, जो कहना था कहा, जो सुनना था सुना। लेकिन वो जो हज़रत मूसा पैगंबर के लिए मामला था, वो कहने से पहले अपने जहनों को ईमान के उरूज पर तो ले आओ। हर नबी अल्लाह के यहाँ इज्जत वाला है, हर रसूल अल्लाह के यहाँ शान वाला है। वो एक अलग बात है कि अल्लाह पाक ने किसी को सरदार बना दिया, किसी को कलीम बना दिया, किसी को खलील बना दिया। अलग अलग शानें हर रसूल के नाम हैं। हमारे आका हुजूर सैयदुल मुरसलीन ठहरे, तो इसका माना ये हरगिज ना जानिएगा। ये तो है कि सब रसूल पाक मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु तमाम अंबिया मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम के झंडे तले हैं, ये बात तो ठीक है। लेकिन हरगिज़ इसका माना यह ना समझिएगा कि बाकी रसूलों का मकाम कम है, वो अदना दर्जे में है। कोई रसूल अदना दर्जे में नहीं है, सबको अल्लाह ने उन्हीं की शानों के लायक आला से आला मकाम अता किए। हर रसूल अल्लाह के यहाँ मुअज्जम है, मुकर्रम है, मुहतरम है। अताएँ अपनी अपनी हैं, जो अल्लाह ने जिसका मुकद्दर बना दिया। ये ईमान रखने के बाद अब समझिएगा, मैंने इसलिए एहतियात बरती के कहीं कोई सुनकर अपने जहन में कोई मनफी ख्याल ना ले आए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज कलाम फरमाना है रसूल पाक अलैहिस्सलाम से, और उस वक्त कलाम फरमाया था हज़रत मूसा कलीमुल्लाह से। लेकिन मैं चाहता हूँ कि अल्फाज में ज़रा वो भी आपके सामने ले आऊँ। रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया, वलम्मा जाअ मूसा लिमीकातिना, जब हज़रत मूसा हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर आए ना, कोहे तूर पर कलाम होनी थी, जो वही मिलनी थी। तो बस अल्फाज में गौर फिक्र, एक ही लफ्ज़ है जिससे मैं बात करने के फौरन बाद आगे निकल जाऊंगा। मैं कहूंगा क्या ये कम कमाल है? ज़रा यहाँ से शुरू कीजिए कि आप लोग अगर सो जाएं, रसूल पाक अलैहिस्सलाम सिर्फ ज़ियारत करवा दें, तो क्या ये कम करम नवाजी है? क्या ये कम करम नवाजी है? और अगर कभी ऐसा हो जाए कि ख्वाब ही में अल्लाह ताला अपना नूर आपको दिखा दे, तो क्या ये उससे भी बड़ी करम नवाजी ना हो गई? और फिर ख्वाब ही में मसलन अल्लाह ताला आपको कोई कलाम कह दे, कोई बात कह दे। ख्वाब की दुनिया में तो बहुत कुछ नमिया हो जाता होगा, तो कलाम कर ले आपसे अल्लाह ताला ख्वाब की दुनिया में, जो कि मुहाल नहीं है। तो मेरे भाई, क्या ये कम अजमत होगी? तो ये देखिए, ये तस्वीर सामने रखी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आज अल्लाह से हम कलाम होना है, बहुत बड़ी अजमत है, बहुत बड़ी अजमत है। लेकिन रब्बे कायनात ने इसको ताबीर भला कैसे किया? जा मूसा, हमने बस मूसा से बता दिया था कि वहां आ जाना, फिर वो वहां आ गए थे, वो खुद आ गए थे। जा का माना होता है वो खुद आ गए थे। कलाम होना है, मेराज होनी है, अजमतों से सरशार किया जाना है, रुतबों को बुलंद किया जाना है। लेकिन अंदाज क्या है? मूसा आ जाइए, फिर तो वो आ गए। तो यहां आज मामला कुछ है, मेराज का मामला कुछ है, अजमतों को बुलंद करने का। यहां तो रब्बे कायनात ने नहीं कहा है महबूब फिर आ जाइए, मैं नहीं, आप उधर रहें, जिब्रील जाओ जाकर ले आइए उन्हें। बस ये एक फर्क है थोड़ा सा, कुरान हकीम में बयान हुआ, कौन सा कोई मैंने अपने पास से अर्ज कर दिया है। उन्हें बस कह दिया गया कि आप तशरीफ लाइए, बस पहुंचाएं उधर। तो आप वो पहुंच आए तो अल्लाह से कलाम हो गया। लेकिन यहां ये नहीं है कि महबूब आ जाइए, फरिश्तों का हुजूम है, फरिश्तों का सरदार साथ है, बुराक को भेजा जा रहा है, बड़े तस्को एहतिशाम हैं, बड़े आला मरातिब हैं, बड़े एहतिमाम के साथ मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लमा को बुलाया जा रहा है। यकीन जान लीजिए, ये गलत नहीं है। ये जो आयत मैंने पढ़ दी, ये लगभग 15-20 अल्फाज पर मुश्तमिल है, लेकिन हर लफ्ज़ के निकाब को हटाओ तो अंदर से समझने वालों ने बहुत कुछ समझा है। हम तो उनकी समझी हुई बातों को बयान करके तो महसूस होने वाले लोग हैं, ईमान की लज्जत पाने वाले लोग हैं। समझने वालों को अल्लाह ने कमाल दानाई अता फरमाई। अब यही बात ले लीजिए, असरा तक हम पहुंच गए। पाक है वो अल्लाह जिसने सुभान पर मैंने कलाम कर दिया, पाक है वो अल्लाह जिसने खुद ही सैर कराई। अब किसको? बेअब्दी ही, अपने अब्दे मुकर्रम को। यहां पर हर मुफस्सिर ने कलम चलाया, हक बनता है उनका कलम चलाने के लिए। हर मुफस्सिर ने कलम उठाया और कहा कि क्या वजह है कि कुरान हकीम का उमूमी अंदाज तो यह हुआ करता था कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम का जब जिक्र खैर हो तो अल्फाज मुख्तलिफ हुआ करते थे, मसलन या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, या अय्युहन नबियु, या अय्युहर रसूलु, ताहा, यासीन। तो कलिमात मुख्तलिफ, औसाफ हमीदा का बयान होता,
खसाइल करीमाना का बयान होता, शाहिदन मुबशिरन नज़ीरन दाइयन इलल्लाही बिइज़्निही सिराजन मुनीरा, या इन ऐसे कलिमात जिनके अंदर किसी न किसी वस्फ की तरफ इशारा हुआ करता था, तो अल्लाह ताला वो कलिमात इस्तेमाल फरमाया करता था। लेकिन आज यकायक अंदाज बदल सा क्यों गया है, यानी कहने को यूं कहा जा सकता था, या सुबहानल्लज़ी असरा रसूलहु, सुबहानल्लज़ी असरा नबीयहु, सुबहानल्लज़ी असरा साहिब अज़्ज़मल, सुबहानल्लज़ी असरा मुदस्सिरहु, सुबहानल्लज़ी असरा यासीन, सुबहानल्लज़ी असरा ताहा। भाई तर्जमे जिसके यूं बनते हैं, पाक है वो ज़ात जिसने नबी को सैर कराई, या यूं होता कि जिसने रसूल को सैर कराई, या फिर यूं होता कि जिसने कमली ओढ़ने वाले को सैर कराई, या फिर यूं होता कि जिसने अंबिया के सरदार को सैर कराई। थोड़े कमालात के वस्फ हैं, थोड़े अस्माए गिरामी हैं, थोड़े अलकाबे अजीमा हैं, लेकिन रब कायनात में अब्दहु सुबहानल्लज़ी असरा बि अब्दिही लफ्ज़ अब्द को इस्तेमाल फरमाया। तकनीकी वजह है, सवाल जितना अजीम शान है जवाब से उलमा ही महजूज़ हो पाएंगे, या जो अहले इल्म है वो ही महजूज़ हो पाएंगे। कुछ स्टाइल ही इस तरह का है, अलबत्ता आपके लिए भी जवाब है जिससे आपके ईमान को ज़रा हरकत सी हो जाए, वो मैं इंशाल्लाह चौथे नंबर पर या पांचवें नंबर पर वो जवाब भी बयान कर दूंगा कि आखिर क्यों ऐसा हुआ कि रब्बे कायनात ने अपने महबूब पाक को यहाँ सिर्फ अब्द फरमाया है, बंदा बस अब्द फरमाया है, इबादत करने वाला बस ये फरमाया है, रसूल नबी मुजम्मिल शाहिद मुबशिर नज़ीर दाई इलल्लाह, उन तमाम औसाफ में से कोई वस्फ यहाँ जिक्र नहीं फरमाया है। मेरा ख्याल है कि अगर मैं आपके गली मोहल्ले की बात करूंगा तो आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। मेरे भाई देखिए गौर के साथ, ये जो आना है, मकासिद बदल जाए तो आने वाले का नाम बदल जाता है, मकासिद बदल जाए तो आने वाले का नाम बदल जाता है, होता वो आने वाला ही है। आपके घर में लेटर लेकर कोई शख्स आया है, वो आया, कहते हो आप कहते हो डाकिया आया। अच्छा जनाबी मोहतरम, शादी किसी की हुई तो कार्ड देने के लिए वो एक साहब की ड्यूटी होती है, हम पंजाबी में कहते हैं सद्दा देने वाला। अब आप लोग क्या कहते हो मैं तो नहीं जानता, लेकिन हमारे पंजाब में उसे कहते हैं सद्दा देने वाला, तो कहते हैं ये सद्दा देने वाला आ गया है, वो आया ही। अच्छा जनाब मोहतरम, किसी कौम के चंद लोग मिलकर किसी मीटिंग के लिए किसी मुल्क से आपके पास आए, आप कहोगे वफद आया, आने वाला तो आया ही है, वो भी आया ही है, ये भी आया ही है, ये भी आया ही है, लेकिन वो मकासिद बदल जाएं तो फिर आप जानते हैं कि नाम बदल देना, अब आपके जहन में आ गया होगा कि मकासिद के बदलने से नाम बदलते हैं। मेरे भाई जानिएगा, अब्द लफ्ज़ कहाँ इस्तेमाल होता है, अगर रसूल कहा जाता मसलन तो वस्फ़ रिसालत, चलो सबसे मारूफ वस्फ है जिसकी खातिर आपको मबऊस किया गया कि आप बताएं मैं रसूल हूँ, ऐलान तो इसका करवाना था ना कि मैं रसूल हूँ। चलो बाकी सारे औसाफ वो तो उसके बाद वो अल्लाह की तरफ से नवादशात रहीं, लेकिन ऐलान तो नबूवत का था ना, ऐलान तो रसूल का था ना। चले यूं हो जाता कि सुबहानल्लज़ी असरा रसूलहु, पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई अपने रसूल को। भाई यहाँ मामला, यहाँ रसूल का लफ्ज़ लाना अल्लाह ताला खूब जानता है कि यहाँ रसूल तो नहीं बनता, यहाँ तो अब्द बनता है। मैं जब बयान करूँगा तो आपकी तबीयत भी महसूस कर जाएगी कि यहाँ लफ्ज़ अब्द मुनासिब बनता है लफ्ज़ रसूल यहाँ लाना, वो मानवियत पैदा नहीं करता है। आप जानना चाहेंगे कि रसूल की तारीफ़ क्या है, आप जानना चाहेंगे कि नबी कहते किसे हैं, और आप जानना चाहेंगे कि अब्द कहते किसे हैं। मेरे भाई देखिए, मैंने कहा मकासिद बदल जाने से आने वाले का नाम बदल जाया करता है, तो रसूल की तारीफ तमाम किताबों में ये की गई, इंसान बअसहुल्लाहु इलल खल्क़ी लितबलीगी अहकामिही, वो ज़ात वो इंसान जिसे अल्लाह भेजे लोगों की तरफ अपने अहकाम की तबलीग के लिए, ध्यान दीजिए, जिसे अल्लाह भेजे लोगों की तरफ अहकाम की तबलीग के लिए, तो रसूल क्या हुआ, जो अल्लाह की तरफ से आए और लोगों की तरफ जाए, ये मकसद ये है, अल्लाह की तरफ से अहकाम लेकर आए लोगों की तरफ जाए, तो मियाँ उसे फिर रसूल कहा जाता है। आपको जानना चाहिए आज उधर से आकर लोगों की तरफ जाने की बात नहीं है, आज लोगों की तरफ से आकर अल्लाह की तरफ से जाने की बात हो रही है, इसलिए रब्बे कायनात ने यहाँ रसूल का लफ्ज इस्तेमाल ना फरमाया। नबी की तारीफ भी कुछ ऐसे ही की गई, वो एक आध जुमले की बुनियाद पर फिर बाद में फ़र्क हो जाता है, क्योंकि रसूल वो ज़ात कहलाती है जो अल्लाह की तरफ से बंदों की तरफ भेजी जाए, और अगर बंदों की तरफ से अल्लाह की तरफ कोई जाए इसे रसूल नहीं कहते, इसे अब्द कहा जाता है। रब्बे कायनात ने कहा सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही,
पाक है वो जात जिसने उस जात को सैर कराई जो आज वस्फ़े अबदियत के साथ। और वैसे भी आपको बता दूं, बंदे का जाती वस्फ, हकीकी वस्फ जानते हो क्या है? मैं मिसालें कहूंगा तो आपके लिए समझना आसान। देखिए भाई, अल्लाह ताला समी है, सुनता, हम भी सुनते हैं। अल्लाह ताला बसीर है, देखने वाला, हम भी देखने वाले हैं। लेकिन जानना चाहिए कि अगर हम देखने वाले हैं तो वो भी तो है ना, अगर हम सुनने वाले हैं तो वो भी तो है ना। क्या है कोई ऐसा वस्फ जो हम ही हों वो ना हो, या फिर है कोई ऐसा वस्फ जो सिर्फ वो ही हो हम ना हो? जी है, ऐसा कुछ बातें ऐसी हैं वो सिर्फ अल्लाह के लिए हैं, हमारे लिए नहीं है। रब होना ये अल्लाह की शान है, बंदों की नहीं। अल्लाह होना ये मालिक की शान है, बंदों की नहीं। बंदों की शान में वो कौन सी है जो सिर्फ इन्हीं का हिस्सा है? अल्लाह के लिए वो नहीं है। अब्द होना, इबादत करने वाला होना, ये बंदों की शान, ये वो मकसद अजीमा है कि जिसकी खातिर रब्बे कायनात ने तमाम इंसानियत को लपेट में लिया, ये कहते हुए वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने इबादत के लिए ही तो इंसानों और जिन्नों को पैदा किया है। तो इनका चोटी का वस्फ अब्द होना है, अल्लाह का इबादत गुजार होना है। अब समझिए, इबादत करते जाओ मकाम बुलंद होता है, इबादत करते जाओ मकाम बुलंद होता है। ये तो वो उनवान है मजहब का जिसमें किसी को इनकार करने की गुंजाइश नहीं है। अब मजा दोबाला हो जाएगा जब मैं एक दम से यह कह दूंगा कि इस कायनात भर में सबसे ज्यादा इबादत, लोगों को तो छोड़ो नबियों की दुनिया में भी, किसने की है? मुस्तफा जाने रहमत ने फरमाई है, रब्बे कायनात ने कहा जब सबसे ज्यादा इबादत इनकी है, सबसे बड़े अब्द जब ये हैं, तो फिर देखो ना सबसे ऊंचा मकाम भी तो इन्हीं को अता फरमा रहा हो ना। सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो अल्लाह जिसने सैर कराई अपने अब्द मुकर्रम को। सिर्फ इतना ही नहीं है, मैं अगले पेज पर ले जाऊंगा। आयमे तफसीर ने जो अगला दरवाजा खोला मैं उसकी तरफ आपको ले जाना चाहूंगा। अल्लाहु अकबर। वैसे रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोई ये भी ना समझे कि बस अल्लाह बंदे हैं। कुरान हकीम ने जो कहा कि सुभानल्लज़ी असरा बिअब्द, अल्लाह ने बंदे को सैर कराई, तो कोई यही ना समझे कि बंदे हैं, बस बंदे हैं तो हम भी बंदे हैं तो बस सारे बंदे ही हैं, कोई यही ना समझ ले। रब्बे का इनायत ने कहा तुम बंदे हो, वो अल्लाह के बंदे हैं, अब्दी ही। और कुरान हकीम में सैर करूं थोड़ी सी जरा, आपको क्या मोहब्बत का अंदाज है, क्या अंदाज मोहब्बत है। जब रसूल पाक का जिक्र खैर हो तो अल्लाह ताला उनके उस जिक्र खैर को कहते हैं कि ये जो मेरे हैं ना, ये जो महबूब मेरे हैं, यानी उनका निस्बत अपनी तरफ करके बात होती है। और जब अल्लाह अपनी बात करता है तो अल्लाह ताला कुछ इस तरह फरमाता है, मैं जो इनका हूं ना तो मैं फिर तुम्हें ये कह रहा हूं, क्या यार बात है ये। अब मैं अंदाज दो तीन आयत हम देख लेते हैं, भाई बात यहां खत्म। रसूल ने फरमाया, नहीं अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बात यहां खत्म। क्या अल्लाह ने फरमाया, मैं नहीं, मुस्तफा के रब ने फरमाया। यानी इधर की निस्बत उधर और उधर की निस्बत इधर। आयात देखना चाहोगे, रब्बे कायनात ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिही अल-किताब, तमाम तारीफें तो उस अल्लाह की है ना जिसने किताब अता फरमाई है अपने बंदे को। इतना काफी था कि रसूल को, काफी था कि मोहम्मद को, काफी था कि कह दिया जाता नबी को। फरमाया नहीं, हमदे उस रब की है जिसने अपने बंदे को किताब अता फरमाई। ये अपना कहने में, कभी आप किसी के अपने बने हुए हो तो आपको पता चल जाए कितना मजा है, कभी किसी का हो तो फिर पता चले कि अपना होने में क्या मजा है। या किसी सिहाबी से पूछो यार, या किसी सिहाबी से पूछो कि अपना होने में क्या मजा है। हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो ने बेशुमार हदीसें नकल फरमाई, उनमें से एक हदीस का मतन सिर्फ एक लफ्ज है, एक हदीस का मतन सिर्फ एक लफ्ज है। عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابني, بس بات ختم۔ حضرت انس تمام حدیثوں میں یہ حدیث بھی نقل کرتے ہیں کہ میں وہ انس ہوں جسے ایک بار رسول اللہ نے فرمایا تھا بیٹے۔ یہ مزہ انس کو آئے گا, یہ مزہ ان لوگوں کو آئے گا جنہیں جو کبھی کسی کے اپنے بنے ہوں,
رب کائنات نے کہا یہ محبوب اپنے ہیں. پھر دیکھیے الیس اللہ بکافی عبدا, کیا اللہ کافی نہیں ہے اپنے بندے کے لیے؟ پھر مزید آپ الفاظ دیکھ لیجئے, فاوحا الی عبدہ ما اوحا, کمال عروج ہو چکا جہاں لفظ عروج بھی چھوٹا ہے, اس قدر بلندی ہو چکی کہ جہاں لفظ بلندی بھی کم ہے, لیکن رب کائنات تعبیر دے رہا ہے کہ اس رب نے دے دیا پھر اپنے بندے کو جو دینا تھا تمہیں, کیا راز کی بات ہے. یہ واقعہ معراج ہی کا عنوان میں سے ایک آیت ہے, اس نے اپنے بندے کو جو دینا تھا دے دیا. میں کہوں گا اب ذرا تصویر کا رخ پلٹیے, اب جب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اللہ اپنا عنوان قائم کرتا ہے تو یہاں انداز کیا ہوتا ہے. رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. عنوان آپ سمجھ گئے, آدم علیہ السلام کی تخلیق کی باتیں ہو رہی تھیں, رب کائنات نے فرشتوں سے کہا کہ میں اپنا ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. وہ اشارہ ذہن میں آ گیا کہ کون سا عنوان قرآن میں چل رہا ہے, تو بس اللہ تعالیٰ یوں فرما دے فرشتوں کو, فرشتے ہیں اللہ ہے, یوں بات ہو جائے تو بس کافی ہے, بھئی میں اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. لیکن اس بات کو اللہ تعالیٰ نے پتہ ہے کیسے بیان کیا, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ, محبوب جب تیرا رب ان فرشتوں سے کہہ رہا تھا, بات آدم کی ہے, بات فرشتوں کو کہی جا رہی ہے, لیکن کہاں سے بات اٹھائی اور کہاں لا کر ڈالی؟ محبوب یاد ہے جب تیرا رب کہہ رہا تھا فرشتوں کو, کیا فرشتوں کا رب نہیں کہہ رہا تھا؟ کیا آدم کا رب نہیں کہہ رہا تھا؟ لیکن بات ہے میاں اس محبت کو میں سمجھ ہی نہ سکا, یہ تو بڑی اونچی محبت ہے, ہم تو بڑے کم درجے کے لوگ ہیں, اس نسبت میں کیا ہوا کرتا ہے, اس اضافت میں کیا ہوا کرتا ہے؟ اللہ اکبر. رب کائنات نے ارشاد فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. مدینہ میں کچھ اختلاف ہو گیا تھا صحابہ کے مابین, کچھ لوگوں کے درمیان اختلاف ہو گیا تھا, فیصلہ رسول پاک علیہ السلام نے کرنا تھا, فیصلہ بھی ہو چکا تھا. درمیان میں ایک شخص تھا منافق صفت والا, اسے رسول اللہ کے اعتراض پر تسلی نہ ہوئی, تو اس موقع پر یہ آیت ہوئی, کہنا چاہیے تھا اور کہا گیا کہ نہیں مومن ہو سکتے یہ لوگ جب تک آپ کی ہر بات نہ مان لیں, حاصل کلام نہیں مومن ہو سکتے یہ لوگ جب تک آپ کی ہر بات نہ مان لیں. لیکن انداز کچھ ایسا بدل گیا, فرمایا کہ فلا وربی کا, محبوب تیرے رب کی قسم یہ مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک ہر بات نہ مان لیں. یہ انداز دیکھیے, واپس پلٹیے, ہمیں کچھ چونکہ آگے بڑھنا ہے, وہ ساری آیات اگر ہم کھنگالنے پر رک گئے تو پھر عنوان کافی سارا ادھورا رہ جائے گا. مولا کائنات نے کہا صرف عبد نہیں ہے, یہ عبدہو ہے, عبد مکرم ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ. آئمہ تفسیر نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ یاد رہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے بڑی شانیں عطا فرمائی تھیں, ان میں سے دو تین کہنے لگا ہوں وہ ساری ہیں میں سے اسی دنیا کی. مثلاً کسی جسم پر کوڑ ہوتا تو آپ ہاتھ پھیرتے تو اللہ پاک وہ کوڑ کا مرض ختم کر دیتا, کہ کسی شخص کو نابینائی ہوتی, اندھا ہوتا تو آپ ہاتھ رکھتے تو ہاتھ کی برکت سے اللہ شفا عطا فرما دیتا. یہ تیسرا سپارہ ہے, اور ساتویں سپارے میں بھی یہ عنوان بیان ہوا ہے, ابری الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذن اللہ وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ. یہ عنوان قرآن حکیم نے بیان فرمایا. کوئی بندہ مر چکا ہوتا ہمیشہ نہیں, جب کوئی کہتا, ریکویسٹ کرتا, ڈیمانڈ ہوتی, یا آپ نے معجزے کا اظہار کرنا ہوتا تو آپ اس کی قبر پر چلے جاتے اور کہتے چل بھائی اللہ کے حکم سے اٹھ جا, مرا ہوتا تھا لیکن وہ اٹھ جایا کرتا تھا, تو آپ ایسے ہی یہ بھی اعلان کیا کرتے تھے, ہاں جی آ گئے ہو میرے پاس, میں جانتا ہوں تم کیا کھا کر آئے ہو اور کیا چھپا کر آئے ہو, تم گھروں میں کیا کھا کر آئے ہو اور کیا چھپا کر آئے ہو, کیا ذخیرہ کر کے آئے ہو. یہ کچھ شانیں ہیں جو کہ حضرت عیسیٰ پیغمبر کو اللہ پاک نے عطا فرمائی. ہر شان بڑی کمال والی ہے, لیکن اتنی سی شانیں دیکھ کر پتہ عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق حواریین نے کیا کہہ دیا, لوگوں نے کیا کہہ دیا, کہنے لگے یہ تو اللہ ہے, یہ تو رب ہے, رب والے کام کر رہے ہیں تو رب ہی ہوئے نا, انہوں نے اس طرح کی بات کر دی. حالانکہ برس کو ٹھیک کر دینا یہ زمینی معجزہ ہے, آنکھ کی بینائی دے دینا یہ زمینی معجزہ ہے, اوروں نے بھی ایسا کیا. اچھا جناب محترم مردہ کو زندہ کر دینا یہ ادھر زمین پر ہی واقعہ ہوا, یہ سارے زمینی معجزے تھے, اوروں نے بھی ایسا کیا. حضور کی امت میں تو رسول اللہ کے غلاموں میں سے کئی غلام ایسے ہیں جنہوں نے ایسا کیا, اولیاء کی صفوں میں کتنے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کیا مزیدار بات, پچھلے جمعے کو میں لاہور تھا, بلکہ گجرانوالے تھا, میں نے جیسے میرے پاس علم آیا ویسے ہی بولوں گا,
मैंने खुद किसी किताब में नहीं पढ़ा, गुजरांवाला के एक मारूफ आलिम है, अच्छे आलिम है, एक जमाने से मेरी तलब थी उनसे मुलाकात करूं, काफी जमाने से नहीं हो रही थी, वक्त की फुर्सत इजाजत ना देती। तो इस बार तौफीक हो गई, मैंने अपने ससुर साहब से कहा चलिए जी आज उधर जुमा पढ़ना है, वो काफ़ी दूर बनते हैं हमारे ससुराली इलाके से, सफ़र तय करके वहाँ पहुँचे, गुफ्तगू सुनी, लुत्फ अंदोज हुआ। एक बात दरमियान में उन्होंने कह दी, मैं वो बात आपसे कहने लगा हूँ, मेरे उनवान से मिल गई इस हवाले से कि कई शाने तो हुजूर की उम्मत के औलिया को भी हैं। ख्वाजा फ़कीर मोहम्मद चौराही चूरा शरीफ, ये बड़ा एक मारूफ नाम है औलिया और सूफिया की दुनिया का, बड़ा ऊंचा नाम है। तो वो उस बुजुर्ग का हवाला दे रहे थे, वो आलिम फरमाने लगे कि उनके पड़ोस में एक हिंदुओं का घर था, तो हिंदुओं की आदत थी जमाने जाहिलियत की तरह, वो मिठाइयाँ इकट्ठी करते और बुतों के मुंह को लगाते और समझते कि बस अब ये मुतबर्रक हो गई है और अब ये शिफा वाली हो गई है, तो ना वो खाएं तो ना कुछ और। वो एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत भी घर थे, ख्वाजा फ़कीर मोहम्मद चौराही अपनी छत पर बैठे हुए थे, तो उधर आज उनका कोई मेला था या कोई शादी थी, तो मिठाइयों के बंडल लेकर आए और वो एक लड्डू उन्होंने बुत के मुंह को लगाया, आपकी नज़र पड़ गई, आपने पंजाबी में एक जुमला बोल दिया, खान वाली शह वे खाला। आपने पंजाबी में एक जुमला बोल दिया, खान वाली शह है खाला। वो उस बुत ने मुंह खोल दिया और मुंह खोल करके मेरे जनाब वो लड्डू खा गया और वो सारे हिंदू हैरत में डूब गए कि ये क्या, आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं, अब क्या हुआ। एक बच्चे ने कहा मैंने उस बाबे को सुना है, वह छत पर बैठा हुआ था, वो कह रहा था खान अली शह वे खाला, जब उन्होंने उधर रुख किया रब्बे का आयनात ने पूरे खानदान को ईमान की दौलत अता फरमा दी। मैंने कहा मुर्दों को जिंदा करना कमाल मुअजिज़ा है, लेकिन हुजूर की उम्मत में ऐसे जने भी आए हैं जिन्होंने मुर्दों को जिंदा नहीं किया, बुतों को बोलने के लिए अल्लाह से कुव्वत अता फरमा दी है ना, वो बुत बोल रहे हैं खान अली शह है खाला, उसने मियां अपना मुंह खोल कर खा लिया। लेकिन बात जो मैं कहने वाला हूं, ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने कहा कि रब है ईसा, रब है, रब है अल्लाह है। मौला कायनात का देखो ये मौजज़ात ऊंचे थे जो दिए हमने, लेकिन ये औरों के पास भी थे, ईसाई कैसे भटक गए, रब कहने लग गए। ए ईमान वालों, तुम्हारा नबी वहां पहुंचा जहां ईसा अलैहिस्सलाम को भी, बस अगला जुमला खुद सोचिए, जहां कोई नबी भी नबी वहां पहुंचे तुम्हारे। ए मुसलमानों गुमराह ना हो जाना, मौला क्या करें, रब कह दे, फरमाया नहीं बेअब्दी ही, इतने ऊंचे होकर भी अल्लाह के बंदे ही है ना ये, तुम ना भटक जाना, तुम ना गुमराह हो जाना, ईसाइयों की रवश ना चल पड़ना कि अपने नबी का इतना ऊंचा मकाम देख करके उन्हें तुम रब कहने लग जाओ, उन्हें तुम अल्लाह कहने लग जाओ, उन्हें तुम इलाह कहने लग जाओ। या लफ्ज लफ्ज में तौहीद कुरान हकीम सिखाता है, ना जाने कैसे हमारे खिलाफ प्रोपेगंडा हो गया। ये जुबरेलवी लोग हैं ये नबी को खुदा से आगे बढ़ा देते हैं, कभी भी नहीं। सबसे ऊंचा मुअजिज़ा मेराज का सफर, इसके बावजूद कुरान ने तालीम दी हमें, मैं इस पर कायम, आप भी इस पर कायम, नबी बड़े ऊंचे होकर भी रब नहीं, रब के बंदे ही हैं, यही हमारा ईमान है। सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो ज़ात। मुझे छठे सिपारे के अल्फाज याद पड़ गए, लयस्तन किफल मसीह अय्यकून अब्दल्लिल्लाह। ईसाइयों को शर्म आती थी, ईसाइयों को शर्म आती थी, कहते थे कि हमारा पैगंबर इतना ऊंचा है, अगर हमने इसे अब्द कहा ना, शर्मिंदगी वाली बात है। मौला कायनात ने उनका रद्द किया, जो अब्द हैं वो तो शर्मिंदगी नहीं महसूस कर रहे, तुम्हें काहे को शर्मिंदगी हो रही है। लयस्तन किफल मसीह अय्यकून अब्दन, ईसा मसीह को तो नहीं शर्मिंदगी हो रही कि वो अब्द हैं, वो तो खुश हैं कि मैं अल्लाह का अब्द हूं, तो तुम्हें क्यों शर्मिंदगी हो रही है। ईसाइयों को शर्मिंदगी होती थी कि हमारे नबी को अब्द कहा जाए। हम मुसलमानों को पता क्या कहा गया, तुम्हें शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए कि तुम्हारा नबी अब्द है, बल्कि तुम यूं कह दो ना, तमाम कमालात दामन में समेट कर अल्लाह का महबूब बड़ा हसीन और शान अब्द है। अब्द कहने में हमें कोई आर नहीं है, अब्द समझने में हमें कोई तकलीफ नहीं है। अल्लाह ने समझाया है हमें, बताया है हमें कि तुम्हारा नबी तमाम तर अजमतें दामन में लपेटे हुए है, लेकिन खबरदार रब फिर भी नहीं है, अब्द मुकर्रम है। जरा सब अब्दों में यूं कह लो कि ऊंचा अब्द मुकर्रम है, हत्ता के नबियों से भी जरा आला अब्द मुकर्रम है। सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम, आखिरी इशारा और वक्त की लपेट खत्म। अब्द किसे कहते हैं, हजरत इमाम फखरुद्दीन राजी इरशाद फरमाते हैं, रूह को तो रूह कहते हैं, तो अब्द किसे कहते हैं, वो तो रूह है जो अकेली हो
और अगर बंदा अकेला रह जाए तो उसे भी कहते हैं ये मैयत है, रूह अकेली हो तो वो रूह है, और रूह से हटकर अगर जिस्म अकेला हो जाए उसे तो मैयत कहते हैं, ये तो मजहब की जुबान है। अच्छा फिर जी, वो जिस्म और रूह जब इकट्ठे होते हैं तो अब ये अब्द बन जाता है, अकेली हो तो वो रूह है, अकेला हो तो ये मैयत है, और अगर दोनों मिल जाएं, जिंदगी की हरारत दौड़ जाए, अब ये अब्द है। पता क्या कहना चाहा उन लोगों का, रद्द करना चाहा कुरान ने, जिन्होंने कहा यह ख्वाब की बात है, यह सिर्फ रूह की कहानी है। रब्बे का इनात ने कहा सिर्फ रूह की कहानी होती तो अल्लाह सिर्फ रूह की कहानी कहता ना। रब्बे का इनात ने कहा अब्द ही, जो जा रहा था ना वो जिस्म भी साथ था, रूह भी साथ ही, दोनों इकट्ठे सफर तय कर रहे थे। सुभान अल्लज़ी असरा बि अब्दिही, सदक अल्लाहु मौलाना अल अज़ीम।